और मैं खुद अपने को सौभाग्यशाली मानता हूं कि जौनपुर में मेरी जन्मभूमि कर्मभूमि लेकर मैं सदा गौरवित महसूस करता हूं। परंतु बीते कुछ दिन हमारे जनपद जौनपुर का नाम नकली जहरीली कोडिन सिरप के संबंध में देश विदेश तथा लिया जा रहा है, जो हम सभी जौनपुर वासियों के लिए अनंत दुखद है। जनपद जौनपुर सिराजे हिंद के नाम से इतिहास में विख्यात है और आज मासूमों की मौत कुख्यात हत्यारे जौनपुर से संबंध रखते हैं और प्रदेश के उन संरक्षण है, ये मानवता को संसार करता है। महोदय, दिनांक 18 अक्टूबर 2025 को सोनभद्र जिले में 1 लाख से अधिक कोडिन युक्त कफ सिरप जब्त की गई, जिसके बाद इसे पूरे सिंडिकेट का खुलासा हुआ। इस पूरे नेटवर्क का राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर की जा रही तस्करी का खुलासा हुआ और इस पूरे नशीले कोडिन दवा का कालाबाजारी का मुख्य केंद्र खुद को विश्व का सबसे बड़ा नेता कहलाने वाले प्रधान सांसद का संसदीय क्षेत्र वाराणसी है, जहां से इस सिरप का नाता है। इसके बावजूद इस पूरे प्रकरण को आकाओं को कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। सरकार द्वारा उन्हें संरक्षण प्रदान करना स्पष्ट करता है, जबकि इस मामले में 128 से भी अधिक एफआईआर दर्ज हुए हैं और इस सिर्फ नकली कोडिन दवा की कालाबाजारी तथा सीमित नहीं है। इसके पीछे मनी लॉन्ड्रिंग का एक गिरोह भी है, जो ये अवैध कार्य का अपनी संपत्ति बढ़ाने का कार्य कर रहा है, जिसको लेकर ईडी द्वारा जांच की जा रही है और इसके साथ यह हमारी आने वाली पीढ़ियों के नशे में जहर घोलने का एक सुनिश्चित षड्यंत्र है। महोदय, यह कोडिन सिरप इतना खतरनाक है कि इसकी मात्रा का थोड़ा से भी अधिक प्रयोग कर देने से बच्चों की सुस्ती, दस्त एवं सांस में समस्याएं होने लगती है, जिसके बाद मौत होने की संभावना बढ़ जाती है। इससे पहले वर्ष 2023 में WHO के अनुसार 7 देशों में तकरीबन 300 मौतें कोडिन युक्त कफ सिरप के कारण हुई। ये युवा पीढ़ी में इस दवा का उपयोग सस्ते नशे के रूप में भी किया जा रहा है, जो हम सभी के लिए भविष्य में अच्छा संकेत नहीं है। मीडिया के रिपोर्ट के अनुसार पूरे भ्रष्टाचार में लगभग 2000 करोड़ रुपए का अधिक होने की संभावना है और ये पूरा नेटवर्क उत्तर प्रदेश से के 50 से अधिक जिलों में 15 से अधिक राज्य सहित नेपाल, बांग्लादेश, साउथ अफ्रीका तथा फैले होने की बात सामने आई है, जिसमें अभी तक पकड़े गए आरोपी एसटीएफ बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह एवं अमित सिंह टाटा मेन कड़ी के रूप में सामने आई। इस पूरे सिंडिकेट के में भारतीय जनता पार्टी के लोग प्रत्येक एवं अप्रत्यक्ष रूप में शामिल है, जिनके गिरफ्तार हुए आरोपी आलोक सिंह एवं अमित सिंह टाटा के गहरे व्यक्तिगत संबंध हैं, जिन्होंने इस बात को खुद पत्रकार से की गई वार्ता पर स्वीकार किया है। माननीय मुख्यमंत्री जी, दोनों उप मुख्यमंत्री जी इस अपराधियों कनेक्शन को समाजवादी पार्टी जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। इसके बावजूद उनका बुलडोजर ठप है और यह हम सभी के लिए अनिश्चित है। इस पूरे प्रकरण में जो लोग भी शामिल है या जिन माफियाओं का संरक्षण है, उन सभी को घरों को बुलडोजर चला दिया जाना चाहिए और इस पर समाजवादी पार्टी सरकार के साथ है। महोदय, इस विषय को सदन में उठाने का मुख्य उद्देश्य इन तस्करबाजों के कारण जान गंवा देने वाले मासूम न्याय दिलाने, भविष्य में कोई जान बचाने का प्रयास इस दवा के नशे के रूप में उपयोग करने वाली युवा पीढ़ियों की जिंदगी बचाना है और इस पूरी घटना देश का उद्योग एक दाग लगा दिया, जिसके कारण दुनिया का कोई भी देश भारतीय अध्यक्ष जी, एक ही बात को बार बार रिपीट किया जा रहा है। आगे के कभी माननीय मुख्यमंत्री जी को बोलना, माननीय अध्यक्ष जी, और ये लगातार माननीय अध्यक्ष जी, मेरा वैसे मान्यवर
अब आपने निर्देश दिया, माननीय लेकिन अध्यक्ष जी, सामान्यतया जिस विषय के ऊपर चर्चा हो जाए, प्रश्नकाल में चर्चा हो चुकी, इस पूरी घटना ने मुख्यमंत्री जी ने देश को जवाब दे दिया, कोई विषय नया तो आया नहीं, और गुमराह करने वाली बात सब आ रही। दोनों करने का प्रयास करेगा, एक तो कोडिन जिसके सिर्फ चलते है, आर्थिक नुकसान के और एक साथ-साथ दूसरा देश जो के सभी सीएम को जिससे लोग मरे उसका कोई जिक्र नहीं है, वो यहाँ बनता नहीं, कोई उसका मतलब नहीं, ये केवल गुमराह करने वाली बात। 2 मिनट में लगे, आप तो पढ़कर बोल रहे ना, वो दे दो लिखा हुआ जो है। 2 सीरप अलग अलग है, जिनसे मौत हुई उसका कोई मतलब नहीं है, पढ़कर बोल रहे, उसी को एक क्लब करके पेश किया जा रहा है। पढ़ लिया हो तो बस 2 मिनट माननीय अध्यक्ष जी, 2 मिनट। हाँ, कोई बात नहीं, पढ़ लो। और इस आरोपियों के संबंध के जौनपुर कोडिन भैया ने खुद स्वीकार किया है। कोडिन अमित सिंह टाटा को इस माफिया द्वारा राजनीतिक मजबूती प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके स्पेशल मीडिया वायरल हुआ है वीडियो। कोडिन भैया द्वारा अमित सिंह टाटा को संबोधन में अपना छोटा भाई कहा गया और उनको जनपद जौनपुर रामपुर ब्लॉक से ब्लॉक प्रमुख बनाने की बात कही गई। दूसरा, माननीय अध्यक्ष जी, हमारे जौनपुर में अमित सिंह टाटा जो हमारी विधानसभा मल्हनी शेरवा ग्राम सभा के वोटर लिस्ट में अगर उनका नाम देखा जाए तो हमारे विधानसभा में, जिसमें क्रम संख्या वोटर लिस्ट ये है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बनसफा ग्राम सभा की माननीय अध्यक्ष जी, और जहां पे 18 नंबर पे हमारे जौनपुर के पूर्व सांसद का नाम अंकित है और 20 नंबर पे आलोक सिंह टाटा का नाम अंकित है। मैं आपके माध्यम से सरकार से पूछना चाहता हूं, माननीय अध्यक्ष जी, इनके ऊपर कब बुलडोजर चलेगा और इनके घरों पे कब बुलडोजर पहुंचेगा? माननीय अध्यक्ष जी, मैं एक चीज और आपसे कहना चाहता हूं कि अभी पीछे 2 दिन शनिवार को, शुक्रवार को जब सदन चल रही थी, हमारे उप मुख्यमंत्री जी ने हमारे नेता आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के साथ एक फोटो दिखाई थी। मैं भी आपको ये फोटो दिखाना चाहता हूं, इसमें आप देख लीजिए कौन कौन उल्टी दिखा रहे हो, इसमें देख लीजिए माननीय अध्यक्ष जी कौन कौन है, क्या इनके ऊपर कब कार्रवाई होगी और सरकार कब कार्रवाई करेगी? बहुत बहुत धन्यवाद माननीय अध्यक्ष जी। मुझे भिजवा दो, मैं देख